अगर आपके जियो टीवी में साउंड के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो उसे हम किस तरह से फिक्स कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर वीडियोज में बताने वाले हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, इसीलिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, तभी तो आपको समझ में आएगा। जैसा कि हम जियो टीवी को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद इसमें साउंड का प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाता है। तो इस प्रॉब्लम को हम फिक्स करने के लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, तभी तो आपको समझ में आएगा। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। सिंपली प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। आपको ओपन करने के बाद आपको इस पर सर्च कर लेना होगा जियो टीवी। तो सिंपली आपको जियो टीवी सर्च कर लेना है और देन उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, जियो टीवी सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको सिंपली इसे अपडेट कर देना है। अगर ये अपडेट नहीं होगा तो इसे अपडेट कर देना होगा। अपडेट करने के बाद आपको मोबाइल सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली आपको जाना है ऐप मैनेजर में। देन आपको ऐप मैनेजर में जाने के बाद आपको यहाँ पर जियो टीवी सर्च कर लेना होगा। देन कुछ देर वेट कर लेते हैं, लोडिंग हो रहा है। देन ये लोडिंग हो चुका है, तो आपको इसमें जियो टीवी को सर्च करना है। जियो टीवी को सर्च करने के बाद आपको सबसे पहले इसे फॉर स्टॉप कर देना है। फॉर स्टॉप करने के बाद आपको स्टोरेज पर करना है क्लिक करने के बाद आपको स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद क्लियर कैचे और क्लियर डाटा दोनों साथ में कर दीजिएगा। देन उसके बाद आप बैक करना है। बैक करने के बाद आपको परमिशंस पर जाना है। परमिशंस पर जाने के बाद आपको स्टोरेज का परमिशंस और लोकेशन का परमिशंस आपको दे देना है बैक करने के बाद। देन उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, मोबाइल को पावर बटन को प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आपको इसे फ़ोन को रिबूट कर देना है। रिबूट करने के बाद आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव के साथ नॉलेजेबल लगा तो डेफिनेटली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।